नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर गंधाली आक्टे और आप देख रहे हैं चैनल वेलनेस। अक्सर सर्दी खांसी होने पर छोटे बच्चों को नोज़ ब्लॉक हो जाता है, जिस वजह से वो ठीक से सांस नहीं ले पाते, ठीक से दूध भी नहीं पी पाते और कान में दर्द महसूस करने लगते हैं। इस दौरान अगर लंबे समय तक कोई बच्चा रो रहा हो तो नमक के पानी से बने नोज़ ड्रॉप्स उनका नोज़ ब्लॉक दूर कर सकते हैं। आधी कटोरी उबाल कर ठंडे किए हुए पानी में 1 छोटा चम्मच नमक डाल के ये ड्रॉप्स आप घर में बना सकते हैं। ये सेफ है और आपके नज़दीकी केमिस्ट के पास भी उपलब्ध है। पर ध्यान रखें कि शिशु के आँख, नाक और कान में दूध या तेल जैसे अन्य पदार्थ कभी न डालें।